आजकल के समय में नेजल एलर्जी की शिकायत बहुत कॉमन है, जैसे कि छींकें आना, स्नीजिंग, नाक से पानी बहना। इसके लिए कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन काफी मददगार साबित हो सकती हैं, जैसे कि आर्सेनिक, एलियम सीपा, सेवेडिला। ये कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन है जो जनरली दी जाती है फॉर दी स्नीजिंग या एलर्जिक राइनाइटिस के केसेस में। ये खाने से उनको जरूर फर्क पड़ता दिखाई देगा, पर जरूरी नहीं है कि ये मेडिसिन खाने से हर किसी को रिजल्ट मिलेगा। ये खाने से जरूर उनको टेम्परेरी रिलीफ मिल सकता है, बट प्रॉपर क्योर नहीं मिल सकता, क्योंकि होम्योपैथिक मेडिसिन जो है सिम्टम सिमिलरिटी के ऊपर दी जाती है। अगर सिम्टम मैच करता होगा तो उनको जरूर अच्छे से रिजल्ट या ट्रीटमेंट या क्योर मिल जाएगा। अगर नहीं करता होगा तो वो वापस फिर से प्रॉब्लम आ सकती है। थैंक यू।